इसको ट्राई करते हैं। अदर भाई चेक करें ज़रा आमलेट कैसा बना है। चाय माइक वाले बंदे भाई कटी को डाल के नाश्ता बना रहे हैं, नाश्ता भी जो बना रहे हैं चाय के पास बात पड़ी है भैया चाय अपने दोस्तों को सही है अदर भाई, सही है मेरे भाई। हम चाय वाले बंदे हैं भाई। अच्छा आपकी चाय भी चेक करते हैं हम। हाँ जी सर। और सुना ठीक हो? तकरीबन ये 2 घंटे सवा 2 बाद दफ़ा 2.5 घंटे भी सफ़र हो जाता है। लाहौर का 130 किलोमीटर के करीब ये सफ़र है। और लेकिन क्योंकि स्पीड आपको पता है कि स्पीड जो है वो 60 70 80 ज़्यादा से ज़्यादा 100 तक ये जाती है। ये ट्रैक इतना अच्छा नहीं है फैसलाबाद से लाहौर का, तो इस वजह से जो है 2 सवा 2 घंटे का ये सफ़र है। अभी ये फैसलाबाद का जो शहर का इलाका ही है, इसको झुमरा रोड बोलते हैं। जो आप देख सकते हैं कि ये झुमरा रोड का एरिया है। काफ़ी तकरीबन ये 15-20 किलोमीटर तक ये आगे शहर ही रहेगा और उसके बाद में ये फिर शहर का इख्तिताम होगा। काफ़ी बड़ा शहर है फैसलाबाद। और ये ट्रेन जो शहर के अंदर चलती है, लेकिन कोई मेट्रो ट्रेन नहीं है फैसलाबाद के अंदर जो कि शहर के लिए चलाई जा रही हो या कुछ इस तरह। जैसे कि हम देखते हैं कि इंडिया के अंदर बहुत सारी जो मेट्रो ट्रेन है, लेकिन फैसलाबाद के अंदर कोई भी मेट्रो ट्रेन ऐसी नहीं है। तो ये आप मनाज़र आप देखिएगा फैसलाबाद के। फैसलाबाद क्योंकि एक टेक्सटाइल सिटी है, तो ये सारा एरिया यहाँ पर आगे फैक्ट्रीज और कारखाने वगैरह ही है। कितने का नाश्ता है? नाश्ता कितने का? कितने का नाश्ता कितने का? 280 का एक नाश्ता। क्या क्या होता है उसमें? ब्रेड, अंडा आमलेट होता है। अच्छा अंडा आमलेट, अच्छा अच्छा। और पीस कितने होते हैं? अच्छा 2 पीस। 280 का महंगा नहीं है? 280 का अच्छा हमें तो 20 रुपये। अच्छा अदर भाई नाश्ता करना और जाके करना।
रास्ते में नहीं करना, मैं कहता हूँ एक मंगवा लें ताकि हमारे जो देखने वाले ना उनको आइडिया हो जाए कि किस तरह का नाश्ता होता है। एक चले एक नाश्ता लेके आए थे। ये दोस्तों फैसलाबाद ड्राई पोर्ट है, आप देख सकते हैं। लेकिन क्योंकि इंपोर्ट एक्सपोर्ट कम होने के बायस इस वक्त आपको कंटेनर को ज़्यादा तादाद में यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे। जब पाकिस्तान के कुछ हालात बेहतर थे इकॉनमी, तो उस वक्त बहुत सारे यहाँ पर कंटेनर मौजूद होते थे। जब पाकिस्तान की एक्सपोर्ट कुछ होती थी, ख़ास तौर पर टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट फैसलाबाद की, तो यहाँ से वो कंटेनर जो है वो भेजे जाते थे कराची और वहाँ से आगे उनको शिप किया जाता था। लेकिन अब आपको पता है कि इकोनॉमिक जो सिचुएशन है पाकिस्तान की इतनी अच्छी नहीं है, और उस वजह से ऑर्डर नहीं है एक्सपोर्ट के। इस वजह से ये ड्राई पोर्ट जो है बिल्कुल इस वक्त खाली पड़ा है। कुछ ज़्यादा कंटेनर यहाँ से, बल्कि एक दो कंटेनर ही पड़े थे, कुछ ज़्यादा नहीं है। वरना आम तौर पर ये आज से अगर 10-15 साल पहले की बात की जाए तो काफ़ी यहाँ पे जगह नहीं होती थी कंटेनर रखने की। तो ड्राई पोर्ट भी वीरान पड़ा है फैसलाबाद में। ट्रेन फिर से स्लो हो गई है। अच्छा, अब आगे जो है ना वो ट्रैक, क्योंकि आलमोस्ट सिंगल ही है ये मुल्तान से जो लाहौर तक का, इस वजह से अगर सामने से कोई ट्रेन आ जाती है तो वो उसको फूडी लाइन लगाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पर ये कोई और कोई चीज़ नज़र आ रही है हमें कि प्रॉब्लम है शायद, या क्या, या दूसरी तरफ से ट्रेन आ रही होगी, कुछ तो है ऐसी बात। एक बार फिर से ट्रेन जो है वो रवाना हो चुकी है। रुकने की वजह हमें समझ नहीं आ सकी कि क्या वजह। तो दोस्तों, जब तक नाश्ता नहीं आता तब तक हम भी थोड़ा सा ब्रेक ले लेते हैं, और जैसे ही नाश्ता आता है तो फिर आपको दिखाते हैं कि क्या है नाश्ते में, कौन कौन सी चीज़ें।
वक्त आ चुका है और हम आपको दिखाते हैं कि नाश्ते में कौन कौन सी चीज़ें हैं। ये देखें, ये नज़र भाई खोलिएगा ज़रा नाश्ता। अच्छा जी, ये देखें जी, ये जैम है, ये बटर है, ये ऑमलेट है जी, और ये ब्रेड के पीस है। ये नाश्ता है जी 280 रुपये में पाकिस्तान रेलवे के अंदर। और अब हम इसको ट्राई करते हैं। अदर भाई चेक करें ज़रा ऑमलेट कैसा बना है। चाय लाया माइक वाले बंदे भाई, गड्डी को डाल लेके नाश्ता बना रहे हैं, नाश्ता भी जो बना रहे हैं। चाय के पास बात पड़ी है भैया, चाय अपने दोस्तों को सही है अदर भाई, सही है मेरे भाई। हम चाय वाले बंदे हैं भैया। अच्छा, आपकी चाय भी चेक करते हैं हम। हाँ जी सर। और सुना ठीक हो? ऐसा ऑमलेट अगर घर में बना होता ना तो मेरी लड़ाई हो जाती थी घर में। जिस तरह का ये ऑमलेट बना है कि इसमें कुछ चीज़ डली नहीं, सिर्फ हल्की सी मिर्च डली है और मेरे ख्याल में एक ये थोड़ा सा सब्ज़ मिर्च या धनिया है बस। बहरहाल फिर भी गुजारा है। लें उधर भाई आप भी। ये जी सांगला स्टेशन आ चुका है, ये भी थोड़ा दिखा दें हमारे जो देखने वाले हैं। सांगला हिल जंक्शन है ये। बहुत ही पुराना शहर है ये, तारीखी शहर है, हिस्टोरिकल सिटी है। और अब ख्याल आया, ये देखें अब ये बारिशों का सीज़न आने वाला है, इससे पहले थोड़ा सा रेनोवेशन हो रही है रेलवे स्टेशन की। समोसे 250 रुपए रे, समोसे गरम करें, समोसे किनारे गरम करें। बहुत पुराना स्टेशन है। आई ताजे मिठी अमरूदी ताजे पेड़े पका दे, ताजे मिठी अमरूद ताजे पेड़े पका दे, समोसे किनारे ताजे ते मिठी अमरूद ताजे पेड़े पका दे। 250 रुपए समोसे गरम गरम, 250 रुपए गरम गरम आ गए, 250 रुपए गरम गरम समोसे, समोसे गरम गरम। वे जी, मैं मक्खन भी मैंने लगा लिया और साथ में जैम भी लगा लिया है। अजीब सा टेस्ट है, पता नहीं चल रहा क्या खा रहा हूँ। मक्खन भी है कि कुछ और ही है। हाँ तो मक्खन ही, लेकिन मक्खन से ज़्यादा जो जैम है उसका टेस्ट जो है अजीब सा है। की सी का भला पर्ची फड़ी है। हमारा कैमरा क्योंकि बंद था, स्टार्ट में आपने एक चीज़ देखी होगी, एक रैकेट सा पकड़ के जो खड़ा था यहाँ पे सिग्नल देने वाला, और वो उन्होंने पैगाम दिया है। उस रैकेट के अंदर एक पर्ची थी
और पर्ची को उन्होंने वसूल किया है और उसके ऊपर कोई पैगाम लिखा होगा। और वो ये आज भी बहुत पुराना ये तरीका है पैगाम रसानी का, जो कि कोई उन्हें पता नहीं, ये हम उनसे पूछेंगे क्या पैगाम दिया उन्होंने। आले बिस्किट आले लेस कुरकुरे पीनट क्रिकेट चने आले रेवड़ी आले लेस आले
जी तो दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं शेखुपुरा से लाहौर के दरमियान में एक छोटा सा स्टेशन है चीचू की मलियाँ। और आपको पता है कि क्योंकि सिंगल ट्रैक है तो पहले भी एक दफ़ा जो ट्रेन रुक चुकी है रास्ते में, क्योंकि क्रॉसिंग जब होती है किसी स्टेशन के ऊपर जाकर क्रॉसिंग होती है, तो मेरे ख्याल में आगे भी कुछ ट्रेन आ रही होगी। सिंगल ट्रैक है, आमने सामने ट्रेनें जब आ जाती है तो एक ट्रेन को रुकना पड़ता है पहले, और दूसरी ट्रेन जो है वो स्टेशन पे रुकेगी, फिर दूसरी जो ट्रेन है उसको क्रॉस करवाया जाता है। तो ये चीचों की मलिया के पास हम मौजूद हैं। तकरीबन 10 मिनट हो चुके हैं, ट्रेन जो है वो रुकी हुई है और लोग जो हैं वो ट्रेन से नीचे भी काफ़ी उतर चुके हैं और वेट कर रहे हैं कि कब वो ट्रेन जो है वो स्टेशन पे खड़ी हो, क्रॉस हो और ये ट्रेन फिर यहाँ से चले। सफ़र तो 2-2.5 घंटे का था, लेकिन सफ़र अब बढ़ चुका है क्योंकि 2 दफ़ा रास्ते में क्रॉस पड़ चुका है और इस वजह से ट्रेन अभी भी 10 मिनट रुक चुकी है और आगे भी पता नहीं क्या बनता है। और ये हारन दिया गया है, सिग्नल दिया गया है।
है रावी दोस्तों, रावी जिसके बारे में कहा जा रहा है कि जी पानी रुक गया है। तो पानी अभी भी है लेकिन कम है पानी।
दिल्ली दरबार
तो दोस्तों फाइनली हम आपने देखा कि लाहौर के रेलवे स्टेशन पर पहुंच चुके हैं। ये जो सफ़र था तकरीबन 2 घंटे का जो सफ़र है वो 3 घंटे में हुआ। उसकी वजह ये थी कि बार बार ट्रेन रास्ते में रुकती रही, ट्रैक की मरम्मत हो रही थी और बाज़ दफ़ा जो है वो क्रॉसिंग भी हुआ। तो ये आपने देखा रास्ते के जो तमाम स्टेशन है वो भी आपको दिखाए और आपको पता चल गया कि पाकिस्तान रेलवे जो है वो किन मसाइल का शिकार है और जो एक थोड़ा सा सफ़र है वो उसके लिए भी 3 से 4 घंटे लगते हैं। लाहौर का स्टेशन काफ़ी साफ़ सुथरा था अंदर से, लेकिन लाइट कम होने की वजह से हम वीडियो नहीं बना सके। लाइट बहुत कम थी, अंदर अंधेरा था। तो बहरहाल ये हम लाहौर पहुंच चुके हैं और ये आज का हमारा सफ़र था। उम्मीद करते हैं आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और हमें अगर आपने सपोर्ट करना है तो इस वीडियो को लाइक भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करें। अपना ख्याल रखें। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।